નમસ્કાર વહ્લા વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ સાત પાઠ ત્રીજો વિષય હિન્દી એમાં જે આ ત્રીજો એકમ છે કૃત્યકી વફાદારી આ એકમના સ્વાધ્યાયના અને અભ્યાસના પ્રશ્નો અને તેના સાચા ઉત્તર આપવાનો પ્રયત્ન આપણા આ વિડીયોના મારફતે કરેલો છે હું ગોળકીય પ્રવીણભાઈ આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત કરું છું વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણે કી વફાદારી એની અંદર જે આવતા સ્વાધ્યાયના તમામ પ્રશ્નો અને એના જવાબ સાથેની આખી સોલ્યુશન માહિતી અહીં રજૂ કરેલી છે જે તમે જોઈ શકો છો કૃત્યક વફાદારીમાં અભ્યાસનો પહેલો પ્રશ્ન એવો છે કે નીચે દઈએ ગયો શબ્દો કા પ્રયોગ કહાની કે જીસ વાક્ય મેં ઉ વાક્ય પઢીએ તો યાની કે આજે આખો શબ્દ છે तो इन अंदर જોઈએ તો શબ્દ પેલો શબ્દ છે સમાધી તો વાક્ય જે બંજારાને ਉਸ વફાદાર કૂતરાની સમાધી મંદિર બનવાયા બીજો શબ્દ હે બંજારા તો પુરાને જમાને મે વેપાર કા સામાન લانے કે લે જانے કા કામ બંજારા કરતે થે તીજો શબ્દ છે વફાદાર કૂતરા બડા વફાદાર થા શવ વ કૂતરે કે શવ કો apni ગોદી મે લેકર ફૂટ ફૂટ કર રોને લગા લૂટેરા अगर चोर लुटेरे पड़ाव की तरह आते दिखाई देते थे तो कुत्ता भोंक भोंक कर उन्हें दूर भगा देता था छठवा शब्द से जमानत तो तुम इसे ही जमानत के रूप में दे दो सातवा शब्द से सूद मैं आपकी पूरी रकम सूद समेत एक साल में ही चुका दूंगा और आठवा शब्द से गोद व कुत्ते के शव को अपनी गोद में लेकर फुट फूट कर रोने लगा बीजो प्रश्न कि निम्नलिखित प्रश्न के उत्तर दीजिए तो पहला प्रश्न समाधि क्यों बनाई जाती है तो उत्तर है किसी विशिष्ट व्यक्ति या प्राणी की याद कायम रखने और उसके प्रति अपना प्रेम तथा सम्मान प्रकट करने के लिए उसकी समाधि बनाई जाती है त्यार बीजो प्रश्न आप इस कहानी का और कौन से उचित शीर्षक देना चाहते हैं तो इस कहानी को निम्नलिखित शीर्षक देना चाहूंगा पहलू से जल्दबाजी का नतीजा दूसरा है अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत तीसरा है एक कुत्ते का समाधि मंदिर और चौथा है लाखा बंजारा और उसका कुत्ता तीजो प्रश्न है कुत्ते को वफादार प्राणी क्यों कहा जा गया है तो तेना जवाब है कुत्ता अपने मालिक के घर का भरोसा मंद चौकीदार है कुत्ते के कारण चोर मालिक के घर में घुसने की हिम्मत नहीं करते यदि चोर मालिक का सामान चूरा ले जा रहे हो तो कुत्ता उनका पीछा करता है अगर चोरों ने वही सामान छिपाया हो तो कुत्ता मालिक को उस जगह तक ले जाता है और छिपाया हुआ सामान वापस दिला देता है मालिक के लिए कुत्ता अपना जीवन भी कुर्बान कर देता है अपने इन्हीं गुणों के कारण कुत्ते को वफादार प्राणी कहा गया है चौथा प्रश्न से बंजारे ने कुत्ते को आते देख कुछ सोचा होता तो क्या होता बंजारे ने कुत्ते को आते देख कुछ सोचा होता तो वह कुत्ते पर लाठी से प्रहार न करता कुत्ता बंजारे के पास पहुंच जाता तो बंजारा उसके गले में बंधी हुई चिट्ठी अवश्य देखता चिट्ठी पढ़कर उसे खुशी होती और अपने कुत्ते पर गर्व का अनुभव होता पांचवा प्रश्न है सेठ ने कुत्ते को क्यों मुक्त कर दिया उत्तर सेठ के यहाँ चोरों ने डाका डाला था कुत्ते ने चोरों का पीछा किया चोरों ने दूर जंगल में जाकर सारा माल जमीन में गाड़ दिया फिर वे भाग गए कुत्ता सेठ जी को जंगल में ले गया और भोंक भोंक कर वह जगह बताने लगा जहाँ चोरों ने माल गाड़ा था थोड़ा खोदने पर ही चुराया गया सारा सामान मिल गया सेठ जी की खुशी का पार न रहा कुत्ते की वफादारी पर मुग्ध होकर सेठ जी ने उसे मुक्त कर दिया त्यारबाद तीजो प्रश्न एवो कि निम्नलिखित शब्दों को शब्द को के क्रम में लिखिए सुंदर वापस वफादार आज शब्दों उत्तर है आश्चर्य इसलिए लुटेरा वफादार वापस अनेंदर आवा शब्द थे से यदि आप होते तो क्या करते बताइए पहला प्रश्न छे कि कुत्ते को जमा जमानत पर रखकर सेठ ने पैसे दिए सेठ की जगह आप होते तो सेठ की जगह मैं होता तो मैं वही करता जो सेठ ने किया क्योंकि रुपये उधार देने की यही रीति है दूसरा प्रश्न है लाखा ने कुत्ते की बेवफा समझकर लाठी की प्रहार किया लाखा की जगह आप वो तो क्या करते उत्तर लाखा की जगह यदि मैं होता तो लाखा की तरह जल्दबाजी में कुत्ते पर प्रहार न करता मैं कुत्ते को अपने पास आने देता मैं उसके गले में बंधी शेट की चिट्ठी देखता उसे पढ़कर मैं अपने कुत्ते को गले लगा लेता पाँचवा पढ़िए हंसी और सही शब्द लिखिए तो एनो जवाब है कि राजा રાની ગ્વાલા તો ગ્વાલીન અભિનેતા અભિનેત્રી રાની શેર સુનાર ઊંટ રાજા તો શેરની સુનાર સુનારીન ઊંટ ઊંટની લૂટેરા લૂંટેરીન બંજારા બંજારીની શેઠ શેઠાની આવો એના ઉત્તર છે થાય તો અભ્યાસ જોઈએ બાદ આપણે સ્વાધ્યાયના પ્રશ્નો જોઈએ મેં પેલું છે કે ઢાંસે પર છે કહાની લખીએ અહીંયા એક આખો મુદ્દાઓ આપેલા છે એક નોકર ને એ જે મુદ્દાને આધારે આપણે કહાની લખવાની છે તો વિદ્યાર્થી મિત્રો મેં સરસ શીર્ષક સાથેની આખી કહાની છે લખેલી છે મુદ્દાને આધારે કે શેઠજી કી ચતુરા તમે આ આખી કહાની છે એ વાંચી શકો છો જોઈ શકો છો સરસ રીતે આપવાનો મેં પૂરો પ્રયત્ન કરેલો છે થોડી વાર વિડીયોને અટકાવીને પણ તમે આખી કહાની છે જોઈ શકો છો ખૂબ સારી રીતે એ આખું લખેલું છે ત્યારબાદ છે નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે ઉત્તર દીજીએ મેં પહેલો પ્રશ્ન છે रात को कुत्ता पड़ाव की रखवाली कैसे करता था तो तेना जवाब है कुत्ता बहुत वफादार था रात को वह सावधान रहकर पड़ाव की रखवाली करता था अगर चोर लुटेरे पड़ाव की तरह आते दिखाई देते तो कुत्ता भोंक भोंक कर उन्हें दूर भगा देता था बीजो प्रश्न सेठ ने बंजारे के साथ कौन सी शर्त रखी तेना उत्तर बंजारा सेठ के पास उधार रुपये लेने के लिए आया था परंतु रुपये के बदले में गिरवे रखने के लिए उसके पास कुछ भी नहीं था तब सेठ ने बंजारे से कहा कि तुम अपना कुत्ता ही जमानत के रूप में रख दो जब तुम सारे पैसे लौटा दोगे तब कुत्ता तुम्हें वापस लौटा दूंगा इस प्रकार सेठ ने बंजारे के आगे रकम के बदले में कुत्ते को गिरवे रखने की शर्त रखी तीजो प्रश्न है आज रितना सेठ ने कुत्ते को क्यों मुक्त कर दिया तो जवाब है सेठ के यहाँ चोरों ने डाका डाला था कुत्ते ने चोरों का पीछा किया चोरों ने दूर जंगल में जाकर सारा माल जमीन में गाड़ दिया फिर वे, वे भाग गए कुत्ता सेठ जी को जंगल में ले गया और भोंक भोंक कर वह जगह बताने लगा जहाँ चोरों ने माल गाड़ा था थोड़ा खोदने पर ही चुराया गया सारा सामान मिल गया सेठ जी की खुशी का पार न रहा कुत्ते की वफादारी पर मुग्ध होकर शेठ जी ने उसे मुक्त कर दिया तो त्यार चौथा प्रश्न है कुत्ते की वफादारी कहानी से क्या शिक्षा मिलती है तो तेना जवाब से मित्रों के लाखा ने अपने कुत्ते को शेठ को छोड़कर अपने पास आते देखा तो जल्दबाजी में उस पर लाठी का प्रहार कर दिया उससे कुत्ते की मृत्यु हो गई इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि कोई भी काम जल्दबाजी में नहीं करना चाहिए सोच समझ कर ही कोई निर्णय लेना चाहिए जल्दबाजी में काम करने पर बाद में लाखा बंजारा की तरफ पछतावा करना पड़ता है त्यारद प्रश्न है कि नीचे दिए गए वाक्यों में से रेखांकित शब्द का लिंग परिवर्तन करने के वाक्य फिर से लिखिए तो आखो जवाब साथ मित्रों में महिति आपेली सेठ से तो सेठानी बंजारा तो बंजारी ऊँट उट तो ऊँटनी मैदान में लड़का तो लड़की आ रीते लिंग परिवर्तन करेलू है त्याराद बक्से में से लिंग आधारित शब्दों से जोड़े मिलाइए और उसके वाक्य में प्रयोग कीजिए तो आप शिष्य शिष्य तो शिष्य गुरु की सेवा कर रहा है और शिष्य गुरु की सेवा कर रहा है नाग नागिन शिक्षक शिक्षिका गाय बैल देव देवी घोड़ा और घोड़े तो इस तरह उसका सही उत्तर है त्यारबाद है रेखांकित शब्द की संज्ञा पहचानिए સૈનિક અમારે દેશની રક્ષા કરતા હોય તો સૈનિક જાતિવાચક દેશ વો બી જાતિવાચક ઓર નદી બી જાતિવાચક તો આ રીતે વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણે આ પાઠના સાજ્યના પ્રશ્નોનો જવાબ આપવાનો પૂરતો પ્રયત્ન કરેલો છે તમને પણ આ ખૂબ સી મહત્વપૂર્ણ સાબિત થશે અને તમને જો સારો લાગે તો અન્ય વિદ્યાર્થી સુધી અવશ્ય પહોંચાડું